Hello students, myself Ayushi Tank. I welcome you on Envira Online School. Today we will start our 6th chapter for class 4th. So name of our 6th chapter is Horrible Hiccups. Horrible means क्या होता है? Horrible means होता है भयंकर, जो बहुत ही ज़्यादा डरावना या जो बहुत ज़्यादा भयंकर means horrible. हिकअप्स, हिकअप्स मीन्स क्या होती है? हिचकी. क्या होती है? हिचकी. तो हॉरिबल हिकअप्स, हिकअप्स कैसे हॉरिबल हो सकती है? तो वो हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे. सो फर्स्ट, नो दीज वर्ड्स. सो हियर वी हैव सम वर्ड्स, वी हैव टू नो. नो मीन्स जानना. दीज वर्ड्स, नीचे जो वर्ड्स, वर्ड्स क्या होते हैं? वर्ड्स मीन्स होता है शब्द. वर्ड्स किससे मिलके बनते हैं? लेटर्स से. किससे मिलके बनते हैं? लेटर्स. लेटर्स क्या होते हैं? A to Z 26 क्या होते हैं ये? लेटर्स. इन लेटर्स से मिलके, अगर इन लेटर्स को हम साथ में ग्रुप बनाते हैं, उसका कोई मीनिंग निकलता है, दैट कॉल वर्ड. उसको क्या बोलते हैं हम? वर्ड बोलते हैं. लेटर्स का एक ग्रुप जिसका क्या निकलता है? एक मीनिंग होना चाहिए. क्या होना चाहिए? मीनिंग. दैट कॉल वर्ड. सो यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, हम उन वर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे उन वर्ड्स के बारे में क्या है, उन वर्ड्स का मीनिंग क्या है. ओके, सो फर्स्ट वर्ड इज एडोरेबल. एडोरेबल मीन्स क्या होता है? मतलब बहुत प्यारी. दैट कॉल बहुत सुंदर, बहुत अच्छी सी जो होती है, दैट कॉल एडोरेबल. नेक्स्ट, मिडो. मिडो मीन्स क्या होता है? घास का मैदान, और ग्रीन लैंड. क्या होता है? ग्रीन लैंड, जहां पे सब कुछ क्या होता है? ग्रीन ग्रीन होता है. दैट कॉल मिडो. बहुत सारी क्या होती है? वहां पे घास होती है. स्विमिंग. स्विमिंग मीन्स क्या होता है? तैरना. स्विमिंग मीन्स क्या होता है? तैरना. किस में तैरते हैं? पानी के अंदर. पानी के अंदर हम क्या करते हैं? तैरते हैं ना. दैट कॉल स्विमिंग. नेक्स्ट क्या है? स्टार्टल्ड. क्या है? स्टार्टल्ड. स्टार्टल्ड मीन्स क्या होता है? स्टार्टल्ड. स्टार्टल्ड मीन्स क्या होता है? चौंकना. क्या होता है? चौंकना मीन्स शॉकिंग जिसको बोलते हैं, दैट कॉल स्टार्टल्ड. नेक्स्ट क्या है? हिकअप्स. हिकअप्स मीन्स क्या होता है? हिचकी. क्या होता है? हिचकी. हिचकी आती है ना, जस्ट जिसे अपन कहते हैं कोई हमको याद कर रहा है, दैट कॉल हिकअप्स. हिचकी जिसे हम बोलते हैं. नेक्स्ट, स्लैश्ड. स्लैश्ड मतलब घटना, किसी चीज का कम होना, दैट कॉल स्लैश्ड. हॉब्ड. हॉब्ड मीन्स जंप करना, कूदना. पैटिंग, हाथ घुमाना, किसी चीज के ऊपर प्यार से हाथ घुमाना, दैट कॉल पैटिंग. नेक्स्ट, मिसरेबल. मिसरेबल मीन्स क्या होता है? नॉट हैप्पी. मीन्स क्या होता है? नॉट हैप्पी मतलब खुश नहीं होना, मतलब दुखी होना, जिसे हम क्या बोलते हैं? दुखी होना. नेक्स्ट वर्ड, हॉरिबल. हॉरिबल मीन्स क्या होता है? भयंकर. हॉरिबल मीन्स क्या होता है? भयंकर, जिससे हमें डर लगे, दैट कॉल हॉरिबल. नेक्स्ट, डिलीशियस. डिलीशियस मीन्स क्या होता है? स्वादिष्ट, बहुत जो टेस्ट में अच्छा होता है, दैट कॉल डिलीशियस. सो हमने यहाँ कुछ वर्ड्स के बारे में पढ़ा. अब इन वर्ड्स को हम कहाँ देखेंगे? चैप्टर में. चैप्टर में हमको ये वर्ड्स मिलेंगे, तो हमने इन सब वर्ड्स के बारे में समझ लिया. सो लेट्स स्टार्ट आवर चैप्टर. हियर this is a story. This is a story. All stories are from past time. Story क्या होती है? जो past में हो चुका होता है, जो पहले हो चुका होता है, that is called story. उसे हम क्या कहते हैं? Story कहते हैं. So ये क्या है? एक story है. So let's start our story. Raina was. Story हमेशा past में होती है. So जब past में होती है तब हम was या वर यूज करते हैं. क्या यूज करते हैं? वॉज या वर. और वर्ब की सेकेंड फॉर्म. वर्ब की सेकेंड फॉर्म. पास्ट में हमेशा हम क्या यूज करते हैं? या तो वॉज वर्ब एज अ हेल्पिंग वर्ब एंड वर्ब की सेकेंड फॉर्म. सो राइना वॉज. वॉज मीन्स थी. थी या था. सो राइना वॉज an adorable little mouse. Mouse means चूहिया. So रायना कौन थी? एक छोटी सी. adorable means प्यारी, little means छोटी, adorable means प्यारी, छोटी सी प्यारी सी माउस
थी। कौन थी? राइना। शी लिव्ड, वह रहती थी। देयर इज अ सेकेंड फॉर्म ऑफ लिव, मतलब रहती थी। सो वह रहती थी। इन द मिडो, कहाँ रहती थी? मिडो मीन्स घास के मैदान, मतलब एक बगीचे में रहती थी। विद हर मदर, मदर मीन्स मम्मी, वो किसके साथ रहती थी? अपनी मदर एंड फादर, अपने मम्मी पापा के साथ एक घास के मैदान में रहती थी। शी हैड अ लिटिल ब्रदर, उसके कौन था? लिटिल मीन्स छोटा, ब्रदर मीन्स भाई। उसका नाम क्या था? हैरी। क्या नाम था? हैरी। शी हैड अ लिटिल ब्रदर, उसके एक छोटा भाई था, उसका नाम था हैरी। हु वॉज, हु किसके लिए यूज आया यहाँ पे? हैरी के लिए। हु वॉज, वह था। वेरी क्लोज टू हर, हर किसके लिए यूज आया? राइना के लिए। सो जो हैरी था वो क्या था? बहुत ज्यादा क्लोज था। किसके? राइना के। दे मीन्स वे। कौन वे? राइना एंड हर ब्रदर हैरी। दे प्लेड, वह खेलते थे। इन द फील्ड्स, फील्ड्स में मतलब, फील्ड मतलब क्या होता है? खेत। फील्ड मतलब क्या होता है? खेत। सो दे प्लेड इन द फील्ड्स, वह खेत में खेलते थे। हैड टी पार्टीज, और क्या करते थे? टी पार्टीज करते थे, चाय की पार्टी। टी मीन्स चाय, चाय की क्या करते थे? पार्टी करते थे। टुगेदर, टुगेदर मीन्स साथ में, टुगेदर मीन्स साथ में। वो साथ में खेलते थे, पार्टीज करते थे, और क्या क्या करते थे? ये देखो, ये राइना और ये इसका ब्रदर हैरी। वेंट स्विमिंग, और वो कहाँ जाते थे? स्विमिंग पे जाते थे। वेंट मीन्स जाना। वेंट क्या है? गो की सेकेंड फॉर्म। वे स्विमिंग पे जाते थे। एंड क्लाइम्ड ट्री, और पेड़ों के ऊपर चढ़ते थे। क्लाइम मीन्स चढ़ना, पेड़ के ऊपर चढ़ना। दिस इज द सेकेंड फॉर्म ऑफ क्लाइंब। राइना थॉट, राइना ने सोचा। राइना सोचती थी, तो थॉट इज द सेकेंड फॉर्म ऑफ थिंक। राइना थॉट दैट हैरी वॉज जस्ट अबाउट द मोस्ट परफेक्ट ब्रदर। राइना क्या सोचती थी? कि जो हैरी है वो उसका मोस्ट परफेक्ट, मतलब एकदम सही, ब्रदर मीन्स भाई है। शी कुड हैव, जो उसके पास है वो सबसे अच्छा भाई है। एक्सपेक्ट फॉर हिज, एक चीज छोड़ के, एक्सपेक्ट मीन्स छोड़ना, एक किसी एक चीज को छोड़ना। एक्सपेक्ट फॉर हिज वे ऑफ स्नीकिंग अपॉन हर, वो क्या करता था? उसको एकदम से आके सरप्राइज कर देता था या चौंकाता था उसको एकदम से आके। वो उसको पसंद नहीं था। दैट वेरी मॉर्निंग itself he had startled her so badly, मतलब एक मॉर्निंग मतलब सुबह को उसने क्या करा? स्टार्टल्ड मतलब उसे सरप्राइज कर दिया, उसे चौंका दिया। हर, उसे। सो बैडली, बहुत बुरी तरह से। बैडली क्या है? एडवर्ब है। सो उसने उसे बहुत बुरी तरह से उसे डरा दिया, चौंका दिया। दैट, उससे क्या हुआ? शी हैड स्पिल्ड मतलब फैलना, फैल गया। हर जूस, उसका जो जूस था वो पूरी तरह से क्या हो गया? फैल गया। ऑल ओवर द टेबल, पूरी टेबल के ऊपर उसका जो जूस था वो फैल गया। शी हैड बीन सो अपसेट, वो क्या हो गई? अपसेट मीन्स दुखी, वो बहुत ज्यादा दुखी हो गई। इट हैड गिवन, इट हैड मतलब ये जो हुआ ना, उसने उसे शॉक किया और उसके हाथ से जूस गिर के पूरी टेबल में फैल गया। इट, यह, हैड गिवन, गिवन मतलब दे दिए। हर, उसे क्या दे दिए? हिकअप्स, क्या दे दिए उसे? हिकअप्स। उसके हाथ से जूस गिर गया, वो एकदम शॉक हो गई। इस वजह से उसे क्या आने लग गई? हिचकी आने लग गई। एंड नाउ, अब she could not get rid of them. Rid means छुटकारा पाना।
सो हिकअप्स एंड नाउ शी कुड नॉट गेट राइड, अब वो उसे छुटकारा नहीं पा रही थी ऑफ दैम। दैम मीन्स दैम किसके लिए आया पे, हिकअप्स, वह हिकअप से छुटकारा नहीं पा रही थी। शी हैड ट्राइड, ट्राइड मीन्स कोशिश करना, दिस इज द सेकेंड फॉर्म ऑफ ट्राई, TRY ट्राई, ट्राई की सेकेंड फॉर्म ट्राइड। शी हैड ट्राइड ड्रिंकिंग, ड्रिंकिंग मीन्स पीना, वाटर, वो वाटर पीने की कोशिश कर रही थी, एंड और होल्डिंग मतलब थामे रखना, हर ब्रीथ, ब्रीथ मतलब सांस, वो अपनी पानी पी रही थी। अपन को भी हिकअप्स आते तो अपन क्या करते हैं, पानी पीते हैं, तो वो भी पानी पीने की कोशिश कर रही थी। और एक और क्या कर रही थी वो, होल्डिंग हर ब्रीथ, होल्डिंग मतलब थामे रखना, अपनी सांसों को रोकने की कोशिश भी कर रही थी। बट लेकिन द हिकअप्स, जो हिकअप्स थी, उसकी जो हिचकियां थी, जस्ट वुडंट गो अवे, वो वहां से नहीं जा रही थी। गो अवे मीन्स जाना, दूर जाना। वो कोशिश कर रही थी, पानी पी रही थी, अपनी ब्रीथ को रोकने की ट्राई कर रही थी, बट फिर भी जो उसकी हिकअप्स थे वो उससे दूर नहीं जा रहे थे। मे बी माई फ्रेंड्स, मे बी मीन्स शायद, मे बी मीन्स शायद, माई फ्रेंड्स मेरे जो फ्रेंड्स थे, फ्रेंड्स हैं, विल नो जानते होंगे, नो मीन्स जानना, वॉट टू डू, डू मीन्स करना, मेरे फ्रेंड शायद मेरे फ्रेंड्स को पता होगा कि क्या करना चाहिए। शी थॉट, उसने सोचा कि मेरे जो फ्रेंड्स हैं, मेरे जो दोस्त हैं, उन लोगों को पता होगा कि क्या करना चाहिए। फर्स्ट मीन्स सबसे पहले, शी वेंट वह गई, वेंट मीन्स गई, ये किसकी सेकेंड फॉर्म है, दिस इज द सेकेंड फॉर्म ऑफ गो। शी वेंट वह गई, टू स्कंस हाउस, वह स्कंस के घर गई। हेलो क्या बोलती है वो जाते ही, हेलो, फिर बीच में क्या आ जाता है उसको, ये क्या है, HIC मीन्स उसकी जो हिचकी है, उसकी आवाज जो निकलती है बीच में से, मतलब थोड़ा वो सब बोलती है फिर उसको हिचकी आती है। सो ये HIC क्या है, उसकी हिचकी की आवाज है। सो हेलो स्कंक, शी सैड, उसने क्या कहा, हेलो। फिर वापस वो स्कंक बोलता है, हेलो हाउ आर यू टुडे, हाउ आर यू मीन्स आप कैसे हो, टुडे मीन्स आज, हाउ आर यू मीन्स आप कैसे हो, तुम आज कैसे हो। स्कंक रिप्लाइड, स्कंक ने रिप्लाई दिया मीन्स आंसर दिया, आई एम फाइन, मैं ठीक हूं। इतना बोलने में भी उसको बीच में क्या आ गई, हिकअप्स आ गए। सैड रायना, रायना ने कहा आई एम फाइन, मैं ठीक हूं, बट लेकिन, फिर उसको हिचकी आ जाती है, आई हैव द हिकअप्स, मेरे पास क्या है, हिकअप्स है, मुझे हिकअप्स स्टार्ट हो चुके हैं। आई कैन नॉट गेट राइड ऑफ दैम, राइड मीन्स छुटकारा पाना, मैं इनसे छुटकारा नहीं पा रही हूं। आई नोटिस्ड, नोटिस्ड मीन्स ध्यान देना, मैंने ध्यान दिया। सैड स्कंक, स्कंक बोलता है कि हाँ मैंने ध्यान दिया। परहैप्स, परहैप्स मीन्स शायद। इफ यू स्टैंड, स्टैंड मीन्स खड़े होना, ऑन योर हेड, हेड मीन्स सिर, द हिकअप्स विल फॉल आउट, शायद अगर तुम, इफ मीन्स अगर, अगर तुम स्टैंड मीन्स खड़ी हो जाती हो, ऑन योर हेड अपने सिर के बल, द हिकअप्स विल फॉल डाउन, फॉल डाउन मीन्स गिर जाना, जो अगर तुम अपने सिर के बल खड़ी हो जाती हो तो जो तुम्हारे हिकअप्स है वो दूर हो सकते हैं। शी सजेस्टेड, उसने सजेस्ट किया। दैट्स व्हाट आई ऑलवेज डू, ऑलवेज मीन्स हमेशा, डू मीन्स करना, वो बोलता है, वो बोलती है कि मैं ये हमेशा करती हूं। एंड और इट वर्क्स ग्रेट फॉर मी, और ये मेरे लिए बहुत अच्छे से काम करता है। टॉडले एंड शी स्लैश्ड ऑफ
विदाउट अनदर वर्ड। इतना सुनते ही वो वहां से भाग गई बिना किसी कुछ बोले, और वो वहां से चली गई। सुन लिया उसने बात, उसकी सुन ली, उसका सजेशन सुन लिया, और वो वहां से बिना कुछ बोले चली गई। सो रायना स्टूड मीन्स खड़ी हो गई, ऑन हर हेड, स्टूड इज द सेकेंड फॉर्म ऑफ स्टैंड। सो रायना स्टूड ऑन हर हेड, वो अपने सिर पे खड़ी हो गई, एंड वेटेड मीन्स इंतजार करने लगी, फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, और बहुत लंबे समय तक उसने क्या किया, इंतजार किया। वेटेड सेकेंड फॉर्म ऑफ वेट मीन्स इंतजार करना। उसने स्कंक ने उसे सजेस्ट किया, और वो क्या करी, वो चली गई और उसको का सर के बल खड़ी हो गई। इट वॉज, यह था, डिफिकल्ट, मुश्किल था, बिकॉज मीन्स क्योंकि, ये क्या था, मुश्किल था, क्योंकि, क्यों मुश्किल था, क्योंकि विथ एवरी हिकअप, हर हिचकी के साथ, शी वुड लूज हर बैलेंस, उसका जो बैलेंस था वह लूज हो रहा था, वो अच्छे से खड़ी नहीं हो पा रही थी। एंड हैव टू स्टार्ट ऑल ओवर अगेन, और हर हिकअप के साथ वो अपना बैलेंस मैनेज नहीं कर पा रही थी, और उसे वापस से सब कुछ स्टार्ट करना पड़ता था। वेल शी वॉज डूइंग दिस, जब वह यह कर रही थी, क्या कर रही थी, अपने सिर पे खड़ी हो रही थी। फ्रॉग हॉप्ड अप, जो फ्रॉग था वो कूदता हुआ वहां आता है। वॉट आर यू डूइंग रायना, तुम क्या कर रही हो। वॉट आर यू डूइंग मीन्स तुम क्या कर रही हो, वॉट मीन्स क्या, डूइंग मीन्स करना। सो फ्रॉग पूछता है तुम क्या कर रही हो रायना। ही आस्क्ड, उसने पूछा। रायना स्टार्टेड टू टेल हिम, स्टार्टेड द सेकेंड फॉर्म ऑफ स्टार्ट में शुरू करना। सो रायना क्या करती है, स्टार्ट करती है, टेल हिम, उसे बताना, बट लेकिन सडनली अचानक से, अ रियली ह्यूज मीन्स बड़ी, इसे हम क्या बोल सकते हैं, बिग। अ रियली ह्यूज हिकअप, एक बहुत बड़ी हिचकी, केम आउट, बाहर आ जाती है। एंड द फ्रॉग सैड, और फ्रॉग कहता है, ओ माई गॉड, इट सीम्स स्टैंडिंग ऑन योर हेड हैज गिवन यू द हिकअप्स। फ्रॉग क्या कहता है, तुम अपने सर के बल, स्टैंडिंग मतलब खड़ी हो गई अपने सर के बल, इससे तुम्हें क्या दे दिए, हिकअप्स दे दिए। गिवन मीन्स देना, तुम अपने सर के बल खड़ी हुई, इस वजह से तुम्हें हिकअप्स स्टार्ट हो गए। यू शुड ट्राई, तुम्हें ट्राई करना चाहिए। हॉपिंग मतलब जंप करना, कूदना। ऑन वन फुट, अपने एक टांग पर कूदना, ट्राई करना चाहिए, कोशिश करना चाहिए। वेल पैटिंग योर टमी, और अपने हाथ पैर, टमी मीन्स स्टमक, पेट पे क्या करना चाहिए, हाथ घुमाना चाहिए। पेटिंग मीन्स हाथ घुमाना। ही ऑफर्ड हेल्पफुली, उसने ऑफर किया, हेल्पफुल मतलब उसकी हेल्प करने के लिए, कि तुम्हें क्या करना चाहिए, हॉपिंग मतलब जंप करना चाहिए अपने एक पैर पर, और अपने टमी के ऊपर क्या करना चाहिए, पेटिंग मतलब हाथ घुमाना चाहिए। थैंक यू मीन्स शुक्रिया, उसको बीच में क्या आने लग जाती है, हिकअप्स आने लग जाती है। When she said, जब वह ये कहती है, वो कहती है थैंक यू, बट शी looked, वह देखती है। Looked is the second form of look. But she looked up. Frog had already hopped off. वो इतना उसको टाइम लगता है बोलने में, क्योंकि उसको हिकअप्स आते हैं, तो वो थैंक यू बोलने से पहले ही जो फ्रॉग होता है, जो मेंढक होता है, had already hopped मतलब वो जंप करता हुआ towards the pond means तालाब, वह तालाब के सामने जंप करता हुआ वहां से जा चुका होता है। hopping on one foot and patting her tummy sounded silly. hopping on one foot मतलब एक पैर पे जंप करना, and patting
हर टमी, उसके पेट पे, मतलब उसके टमी के ऊपर पेटिंग करना। साउंडेड सिली, ये बहुत ही सिली मीन्स मजाकिया, ये बहुत ज्यादा क्या लग रहा था, मजाकिया लग रहा था। टू रायना, रायना के लिए बहुत ज्यादा मतलब मजाकिया चीज लग रही थी, कैसे कैसे हो सकता है। बट लेकिन द हिकअप्स वर गेटिंग वर्स्ट, मतलब वो और भी ज्यादा बुरे, वर्स्ट मतलब और भी ज्यादा बुरे हो रहे थे। एंड शी वॉज विलिंग टू ट्राई एनीथिंग, वो कुछ भी करने के लिए तैयार थी। उससे तो अपने हिकअप्स को छुटकारा पाना था, इसके लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार थी। इफ इट वुड मेक देम गो अवे, अगर वो अपने हिकअप से दूर भाग जाए उसके लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार थी। बट नो मैटर हाउ हार्ड शी हॉप्ड, नो मैटर मतलब कोई मतलब नहीं निकला, हाउ हार्ड बहुत ज्यादा कोशिश करी उसने, हॉप जंप करती थी, एंड और पेटेड द हिकअप्स, उससे कितना भी कुछ कर लिया तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। हिकअप्स वुडंट गो अवे, जो हिकअप्स थे वो उससे दूर नहीं जा रहे थे। ओ नो शी सैड, उसने क्या कहा, ओ नो। एज शी बिगेन, बिगेन मीन्स शुरू हो गई, बिगेन इज द सेकेंड फॉर्म ऑफ बिगेन, टू वॉक होम, वह घर की तरफ जाना शुरू हो गई। परहैप्स आई विल हैव हिकअप्स फॉर द रेस्ट ऑफ माई लाइफ, परहैप्स मीन्स शायद मेरे पास ये जो हिकअप्स है ये मेरी पूरी लाइफ मेरे साथ रहेंगे। आई विल बी नोन, मुझे जाना जाएगा, एज द हिकअप माउस, मुझे कैसे जाना जाएगा, एक हिकअप माउस के रूप में जाना जाएगा। मे बी आई विल नेवर बी एबल टू गो इन टू द लाइब्रेरी, एबल मीन्स योग्य, नेवर मीन्स कभी नहीं, शायद मैं कभी नहीं जा पाऊंगी, कहाँ नहीं जा पाऊंगी, लाइब्रेरी में। अगेन मीन्स वापस, मैं कभी भी लाइब्रेरी में वापस नहीं जा पाऊंगी। क्यों नहीं जा पाऊंगी, द लाइब्रेरियन, जो लाइब्रेरियन है, लाइब्रेरियन कौन होती है, जो लाइब्रेरी में काम करते हैं, दैट कॉल लाइब्रेरियन, जो लाइब्रेरियन होंगे। विल श्योरली, जरूर ही, टेल मी, मुझे बोलेंगे, टेल मीन्स बोलना। आई एम टू नॉइजी, मैं बहुत ज्यादा आवाज, मतलब नॉइजी मतलब बहुत तेज आवाज वाला, टू बी देयर, वहां रहने के लिए मैं बहुत ज्यादा नॉइजी हूं, क्योंकि लाइब्रेरी में क्या होना पड़ता है, एकदम क्वाइट रहना पड़ता है, बिल्कुल साइलेंट रहना पड़ता है। तो वो क्या कहती है, मैं कभी भी लाइब्रेरी नहीं जा पाऊंगी, क्योंकि मैं वहां जाऊंगी तो मुझे सब बोलेंगे कि क्या हो तुम, बहुत ज्यादा नॉइजी हो। एंड आई कैन फॉरगेट, फॉरगेट मीन्स भूल जाना, अबाउट के बारे में, एवर प्लेइंग हाइड एंड सीक, मैं हाइड एंड सीक खेलने के बारे में तो भूल ही जाना चाहिए। हाइड एंड सीक मीन्स छुपन छुपाई, मुझे छुपन छुपाई खेलने के बारे में तो भूल ही जाना चाहिए। क्यों, क्योंकि एवरीवन विल फाइंड मी, कोई भी मुझे ढूंढ लेगा। कैसे ढूंढ लेगा, क्योंकि वो जहां भी छुपेगी उसकी जो हिकअप्स है उसकी आवाज बाहर आ जाएगी, तो कोई भी उसे ढूंढ लेगा। बाय नाउ, अब से, शी वॉज सो बिजी फीलिंग मिसरेबल मीन्स दुखी, फीलिंग मतलब महसूस करना, वो बहुत ज्यादा दुखी महसूस कर रही थी। दैट शी हार्डली नोटिस्ड वेयर शी वॉज गोइंग, वो ये सोच रही थी कि मैं अब कहाँ जाऊं, वो बहुत ज्यादा दुखी हो गई थी, अब मैं कहाँ जाऊं। जस्ट देन, तभी, हैरी जम्प्ड, हैरी कूदता है, जंप की सेकंड फॉर्म जम्प्ड, हैरी कूदता है, आउट, वो जंप करता हुआ बाहर आ जाता है, ऑफ द बैरी बशेस, बशेस मीन्स गुच्छा, एक बैरी का बहुत बड़ा पेड़ होता है, गुच्छा होता है। बिसाइड, बिसाइड मीन्स पीछे, द पाथ, होल्डिंग अ लार्ज जूसी बैरीज, एक बहुत बड़ा जूसी बैरीज का एक बश होता है, उसके अंदर से जो हैरी है वो जंप करता हुआ बाहर आ जाता है।
और उसको क्या करता है, शॉक करता है, डरा देता है। रायना लुक व्हाट आई फाउंड, और उसको क्या बोलता है, रायना देखो मैंने क्या ढूंढा। ही एक्सक्लेम्ड, वो चिल्लाता है। बट लेकिन रायना वॉज टायर्ड, रायना थक चुकी थी। ऑफ बीइंग सरप्राइज्ड, वो सरप्राइज्ड होते होते थक चुकी थी। बाय हर लिटिल ब्रदर, अपने लिटिल भाई से सरप्राइज होते होते वो क्या हो चुकी थी, थक चुकी थी। एंड शी हैड इनफ, एंड शी शेड इनफ, बहुत हो गया। हैरी, हाउ मैनी टाइम्स हैव आई टोल्ड यू नॉट टू, वो क्या बोलती है, हाउ मैनी टाइम्स, मैंने कितनी बार तुम्हें बोला कि तुम ऐसा मत किया करो। शी स्टार्टेड, वह शुरू हो जाती है। टू से, वो बोलना शुरू हो जाती है, उसको गुस्सा आ जाता है, वो बहुत ज्यादा थक चुकी होती है, उसको गुस्सा आ जाता है कि मैंने तुमको कितनी बार मना कर दिया, तुम ऐसा मत करो। देन, फिर, शी स्टॉप्ड, वह रुक जाती है। सेकेंड फॉर्म ऑफ स्टॉप इज स्टॉप्ड, वह रुक जाती है। एंड अ ह्यूज स्माइल स्प्रेड, स्प्रेड मीन्स छा जाना, अक्रॉस हर फेस, उसके फेस के ऊपर बहुत बड़ी सी स्माइल आ जाती है। शी रियलाइज्ड, वह महसूस करती है, दैट की हर हिकअप्स वर गॉन, उसके जो हिकअप्स होते हैं वो जा चुके होते हैं। हैरी हैड सरप्राइज्ड, हैरी ने क्या किया, सरप्राइज किया। हर, उसे, सो मच, बहुत ज्यादा, दैट द हिकअप्स हैड डिसअपियर, हैरी ने उसे क्या किया, बहुत भयंकर तरीके से सरप्राइज किया, इस वजह से जो उसके हिकअप्स होते हैं वो डिसअपियर्ड, मतलब हट, वहां से चले जाते हैं। ओ हैरी, शी सैड, एंड देन, बोलती है ओ हैरी, और उसके बाद शी थ्रू हर आर्म्स, वो उसे आर्म्स में मतलब बाहों में ले लेती है, अराउंड हिम एंड गेव हिम अ जेनेटिक हग, उसे बहुत अच्छा वाला हग देती है। हग मीन्स क्या होता है, गले मिलना। थैंक यू, और क्या बोलती है, थैंक यू बोलती है, धन्यवाद बोलती है। यू कर्ड, कर्ड मीन्स ठीक करना, मी ऑफ दोज हॉरिबल हिकअप्स, तुमने मेरे इन हॉरिबल हिकअप्स को ठीक कर दिया। शी क्राइड, वह रोने लगती है। क्यों रोने लगती है, वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है इसलिए। Then she and Harry, then means फिर, she कौन, रायना and Harry went off, रायना और हैरी चलते हैं to share, शेयर करने, बांटने के लिए the delicious berries, delicious means स्वादिष्ट, वो स्वादिष्ट बेरीज को शेयर करने के लिए वहां से चलते हैं। सो यहाँ जो हमारा चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया। सो वी आर डूइंग our activities in our next part. First, we have to know some new words. First, snick. Snick means क्या होता है, to spay, patting, touching someone with affection, touching someone with affection. Tummy means stomach. Exclaimed, cried out. Maybe, perhaps, dash, so quietly. Hopping, to move by, jumping on one foot. Hug, embarrassed, to put our arms and hold him or her tightly, to show love. Miserable, very unhappy, yeah, not happy. Good, made healthy, suddenly, quickly. Huge, very large. So here this part is completed. So we are doing our activities in our next part. Thank you.